दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं अभी मैं दीवार आइलैंड में हूँ और दीवार आइलैंड के लास्ट एरिया में हूँ। जिस जगह पर फेरी चलता है उस जगह में हूँ। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर फेरी जा रहा है, अभी के बीच में रिवर है तो उस पार भी गांव है, तो इसलिए बीच में यहाँ पर फेरी चलता है। यहाँ से दोस्तों मैनग्रोव सफारी होता है, इस जगह से देख सकते हैं। और ये है नोटिस, वेलकम टू दीवार आइलैंड। यहाँ CCTV कैमरा भी है और यहाँ पर पानी पीने के लिए पानी मिलता है। और अभी दोस्तों यहाँ पर मैं होटल में आया था, ये देखिए होटल यहाँ पर मेरिक्यूर दिबाया होटल है। तो यहाँ पर दीवार आइलैंड का ये बड़ा होटल है।